इस गाड़ी की कहानी बताऊंगा मेरे भाई आपको आज। BS4 टाटा ट्रक 1615C BS4, इसकी कहानी आप सुनना जरा पूरी। देखिए खूबसूरत नज़ारा BS4 के जलवे देखो आप। तेरी क्या लाजवाब BS4 के क्या कहने भाई, मज़ा आ जाता है ऐसे आपको देखते ही, गाड़ी को देखते ही मज़ा आ जाता है। क्योंकि उम्मीद ये रहती है कोई सामान ख़राब नहीं निकलेगा गाड़ी वाले के लिए, इसमें मुझे उम्मीद है भाई साहब। और अब देखो भारी सामान है इस गाड़ी का, भारी BS4 का 2018 मॉडल का। और जो BS6 गाड़ी आ रही हैं अब उनका हल्का सामान है, मगर इतना फ़र्क है पैसों में। इसके लिए पैसे कम जाते थे BS4 के, अब BS6 के लिए भारी जाते हैं, पैसे ज़्यादा जाते हैं, है ना उल्टा नियम। टाटा ही कहते हैं भाई लोग। टाटा ट्रक कंपनी ने ये जो गाड़ी लॉन्च की थी 2017 मॉडल टाटा ट्रक 2518 BS4, क्या कहने हैं भाई साहब गाड़ी के, लाजवाब गाड़ी थी। नीचे वाले जो हिस्से हैं गाड़ी के, फ्रंट एक्सल वगैरह जो फ्रंट वाले हिस्से हैं या जो भी आइटम है, कमानी वगैरह, वो लाजवाब हैं। उनमें से कुछ मैं नज़ारा दिखाऊंगा कितना अच्छा है, आप देखो नज़ारा करना मेरे भाइयों। ये गाड़ी है भाई साहब, इतना मोटा तो अगला फ्रंट एक्सल का ये धुरा है, इतना मोटा हैवी वाला। और इसके बैरिंग क्या कहने हैं भाई साहब, लाजवाब बैरिंग। ये बड़ा वाला बैरिंग है इसका, अगली वाली फ्रंट हब का, ये छोटा वाला बैरिंग है। इसको कफ बोलते हैं, बीच वाला लगता है गट्टा। इसको के लोग बारसल, ये डाड़ बारसल, ये सिम बीच पहियों की इसकी साइडिंग की सिम बोलते हैं, इसको चकनट। और भाई साहब इसको कटोरा कप बोलते हैं अपनी अपनी भाषा में मिस्त्री भाई। इसमें गिरिस आता। और ये वो हब है जिसको हब कहते हैं, शानदार हब। और एक बात बताऊं मैं भाई साहब, जब से ये 2020 मॉडल गाड़ी लॉन्च की है टाटा कंपनी ने भाई साहब, इनसे जना कितने गाड़ी वाले हमारे यहाँ से हैं जिनका कलेजा बिल्कुल फूका पड़ा। छोटे छोटे बैरिंग दे दिए, छोटे छोटे चुन्नू से अगले हिस्से में 12-10, 13-12, 15-10 गाड़ियाँ आती थी पुराने ज़माने में ऐसी गाड़ियाँ। उसका सामान अब लगाया इस टाटा कंपनी ने 2020 में आनकर। पता ना कहाँ रखा था सामान, कौन से गोदाम में घुसा हुआ रखा था सामान जो इन गाड़ियों में फिट किया। हर चक्कर हर तीसरे महीने में, हर चौथे महीने में अगले बैरिंग ख़राब हो जाए दोनों। छोटा वाला तो परमानेंट हो ही जाता है, जब भी खुलवाओ 2-3 महीने में आप पहिए ग्रीस करने के टाइम। छोटा वाला बैरिंग भाई सब ख़राब निकलेगा BS6 गाड़ी का। अब जो गाड़ी आ रही है टाटा कंपनी की सिग्ना 2026 में, क्या कहने हैं साहब उस गाड़ी के, लाजवाब गाड़ी है। अगर आपने गाड़ी नहीं ली हो 2020 से कोई भी गाड़ी टाटा की, तो 2026 में ले लेना भाई साहब टाटा ट्रक गाड़ी BS6 सिग्ना मॉडल। क्या कहने हैं उसके नीचे वाले हिस्सों के, फ्रंट एक्सल के, लट्ठों के नीचे वाले के। और इंजन तो लाजवाब इंजन है भाई साहब। और सीट आ रही है, ओहो क्या कहने हैं, फुल AC आ रही है मेरे ड्राइवर भाइयों के लिए। और इसमें तो भाई साहब बहुत मट्टी पलेट है। छोटे वाले जो अगला वाला फ्रंट एक्सल दे दिया है ना, बहुत बार हालत ख़राब है। अगर वो छोटा वाला हिस्सा आवे 12-10 वाला तो मत लेना भाई, बहुत बुरी हालत है। अगर तुम पे बहुत पैसा है, ज़्यादा पैसा है और पता ही ना तुम पे कितना पैसा है, और ले लेना, फिर कोई दिक्कत नहीं है, ले लो भाई ले लो।